अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सलीम खुर्रम। मैं आज आपसे बात करूंगा एक ऐसे कहवे के बारे में जिसके इस्तेमाल से आप जो आजकल मौसम चल रहा है जिसमें खांसी बहुत आम है, नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा है, रेशा है, अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे इसके इस्तेमाल से आपके बहुत अच्छे आपको इसके रिज़ल्ट मिलेंगे। इसमें आपको हस्बे ज़रूरत दालचीनी चाहिए। दालचीनी का अगर आप सही फ़ायदा लेना चाहते हैं तो आप इसको ग्राइंड कर लें और इसका सफ़ूफ बना लें। और दूसरे नंबर पर आपको शहद चाहिए। बनाने का तरीका इसका ऐसे है, 1 कप पानी ले लें, उसको बॉयल करें। जब पानी बॉयल हो तो उसमें 1/4 चम्मच दालचीनी का डालें और इसमें हस्बे ज़रूरत शहद डाल लें और आप इसको एक जोश आने दें। जब जोश आ जाए तो आप इसको निथार के इस्तेमाल करें। इसके फ़वाइद की अगर बात करें तो मैं सादा अल्फाज में बताऊंगा कि पानी की अगर आप बात करें, पानी हमारे जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है और ये जिस्म में पानी की कमी नहीं होने देता। और भी इसके बहुत फ़वाइद हैं। दालचीनी की बात करें, इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो आपके गले की इन्फ्लामेशन में बहुत मुफीद है और ज़ुकाम रेशा इसको ख़त्म करने में बहुत अच्छा है और ये जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाता है। तीसरे नंबर पे जो शहद है, शहद के फ़वाइद से कौन वाक़िफ़ नहीं है। शहद में तकरीबन काफ़ी बीमारियों की शफ़ा है। इसके अंदर भी ऐसे अज्ज़ा पाए जाते हैं जिसके इस्तेमाल से हमारे जिस्म के अंदर जितने फ़ासद मादे होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और बाज़ लोगों को सर्दी लगने का रुझान होता है जिनको बहुत जल्द सर्दी लग जाती है। अगर वो शहद को प्रॉपर अपनी रूटीन में इस्तेमाल करें तो सर्दी के असरात कम से कम होंगे और इससे वो बच सकेंगे। आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह।